वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। गाड़ी है हमारे पास महिंद्रा बोलेरो पावर प्लस BS6 और गाड़ी जो है हमारी 2021 मॉडल है। तो इसमें प्रॉब्लम जो है फ्रेंड्स, ये गाड़ी कुछ दूर चलने के बाद में बंद हो जाएगी। इसमें मीटर पे रीडिंग आ रही है और मीटर पे जो है चेक इंजन लाइट शो कर रही है। और उसका छोटा वाला क्लस्टर में दिखाते हैं। गाड़ी हमारी BS6 2021 मॉडल है। तो इसमें आ रही है DPF एरर, नो स्टार्ट 500 किलोमीटर, और इसमें ये DPF की लाइट भी आ रही है। तो गाड़ी को लेके आए हैं अभी ट्रायल पे, देखते हैं गाड़ी को चला के ये हमारा जो इसमें DPF एरर जो आ रहा है, नो स्टार्ट का आ रहा है, ये जाता है या नहीं जाता है। और मीटर पे चेक इंजन लाइट ऑन है। तो गाड़ी को ट्रायल करते हो, दिखाते हैं गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ पे है और प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो गाड़ी को लेके चलते हैं सबसे पहले ट्रायल पे। और मीटर की जो रीडिंग है हमारी 77,847 किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, ये ट्रायल पे हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है और इसमें देख सकते हो ये लाइट नहीं आ रही है। DPF एरर, नो स्टार्ट 500 किलोमीटर, और DPF की इसमें लाइट भी आ रही है। तो गाड़ी को पहले चला के देखते हैं। इसमें यूरिया नहीं था गाड़ी में, तो यूरिया जो था फुल कर दिया है। तो अब इसको गाड़ी को चला के चेक करते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। तो गाड़ी को ट्रायल करते हैं। तो फ्रेंड्स, शॉप पे आ चुके हैं और इसमें देख सकते हो 77,847 था, 547 समथिंग था, और 77,855 इसकी रीडिंग हो चुकी है। मगर अभी इसमें से चेक लाइट नहीं गई और क्लस्टर पे जो आ रहा था DPF एरर, वो एरर भी आ रहा है। अभी वो एरर भी आ रहा है और DPF की लाइट भी आ रही है। तो सबसे पहले अब करते हैं क्या, स्कैनर लगाते हैं गाड़ी में। तो OBD का प्लग जो है इसका यहाँ लगा है, तो ये लगा लिया है। अब DTC देखते हैं गाड़ी में क्या DTC भर रहा। चलते हैं महिंद्रा ऑटोमेटिक। महिंद्रा इंडियन डायग्नोस्टिक। व्हीकल सिलेक्शन, गाड़ी हमारी BS6 2021। तो पहले हम इसमें चलते हैं रीड फॉल्ट कोड। तो इसमें आ रहा है P0504 ब्रेक स्विच का, और P2BA SCR एस्टिमेट स्टार्ट टू DTC हमारा करंट में है। और दूसरा आ रहा है P2BA7 SCR एस्टिमेट लेवल 2 एक्टिव, 800 किलोमीटर्स लेफ्ट। और तीसरा कोड, चौथा कोड इसमें आ रहा है SCR रिले ओपन लोड P05F3, ये कोड हिल्ड में है। और SCR रिले शॉर्ट सर्किट टू ग्राउंड P05F4। तो ये कोड जो है फ्रेंड सारे करंट में आ रहा है। 1 का भी कोड आ रहा है, तो सारे कोड जो है करंट में आ रहे हैं। जब तक ये DTC क्लियर नहीं होंगे तब तक जो हमारे क्लस्टर में जो साइन आ रहा है ये नहीं जाएगा और ना ही मीटर की चेक लाइट जाएगी। तो इनको एक बार क्लियर करके देखते हैं DTC जो आ रहे हैं क्लियर होते हैं या नहीं होते। तो क्लियर फॉल्ट कोड कंप्लीट, रीड फॉल्ट कोड। तो फ्रेंड, जो कोड हिल्ड में होगा वो चला जाएगा, जो करंट में होगा DTC नहीं जाएगा। तो इसमें देख सकते हो फ्रेंड्स, ये DTC नहीं जा रहा है। वापस एक बार और करते हैं कंप्लीट, वापस एक बार और कंप्लीट, रीड फॉल्ट कोड। तो फ्रेंड देख सकते हो ये DTC जो है सारे करंट में है, ये DTC एक भी नहीं जा रहा है इसमें से। तो अब दिखाते गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो चलते हैं गाड़ी के इंजन में। तो बोनट को, लॉक को ओपन करते हैं। तो गाड़ी के इंजन में चलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा इंजन हमारा। तो ये जो प्रॉब्लम गाड़ी में आई है एस्टिमेट वाली,
SCR वाली। तो काफ़ी जगह से प्रॉब्लम आती है। सबसे पहले गाड़ी की जो है वायरिंग चेक करेंगे, कहीं कोई कपड़ा इसका लूज या टूटा, कोई बार टूटा तो नहीं है। तो इसमें सारे पहले कपलर देख लेते हैं SCR वाले। तो ये कपलर हमारे ओके हैं। तो अब चेक करेंगे इसके जो फ्यूज है, फ्यूज चेक करेंगे। तो ये रहा हमारा फ्यूज बॉक्स और ये रहा सीधा। तो ये रहा डायग्राम फ्रेंड्स, इसमें कंपनी ने सारा डायग्राम दिया है। तो इसमें लिखा है SCR F20। तो 5वें नंबर का फ्यूज है। तो फ्यूज में सप्लाई चेक करते हैं। तो यहाँ से रहा 1 2 3 4 5। तो उसमें सप्लाई प्रॉपर आ रही है, इसमें भी सप्लाई प्रॉपर आ रही है। तो अब हमें चेक करना है इसमें फ्रेंड्स में देख सकते हो, इसमें लिखा है SCR रिले R14। तो रिले ये रही है SCR वाली। अब इसमें सप्लाई चेक करेंगे। तो ये रिले को बाहर निकालते हैं। तो ये रिले बाहर आ गई और अब इसमें सप्लाई चेक करते हैं। इसमें 30 नंबर पे जो है सप्लाई आ रही है और एक बार इसका जो है 86 वाला जो वायर है, ये ग्राउंड है, 85 में 12 वोल्ट सप्लाई आनी चाहिए। तो फ्रेंड देख सकते हो इसमें 85 में सप्लाई नहीं आ रही है। तो उसके सारे फ्यूज चेक करते हैं। ये फ्यूज हमारा SCR वाला सही है। तो सारे फ्यूज चेक करेंगे अब एक एक करके। तो सारे फ्यूज चेक करेंगे एक एक करके। तो फ्रेंड देख सकते हो इसमें कुछ नहीं बोल रहा है, ये सप्लाई आ रही है और इसमें नहीं आ रही है। तो सारे ओके हैं। तो बाहर निकालते हैं स्विच को। तो ये रहा दूसरे नंबर का। तो फ्रेंड्स ये फ्यूज देख सकते हो, ये फ्यूज वाला है और इसकी जो लोकेशन है, इस फ्यूज की जो लोकेशन है इसमें है पहला और दूसरा इसमें हैगा *3 F30 15 एम्पियर। F30 15 एम्पियर का फ्यूज है। इसमें 15 एम्पियर का फ्यूज दिखा, F30 में 15 एम्पियर का फ्यूज दिखा रहे। तो उसमें 15 एम्पियर का फ्यूज लगाएंगे। इसमें 10 एम्पियर लगा था तो ये फ्यूज उड़ा हुआ है। तो उसमें 15 एम्पियर का फ्यूज लगाएंगे और इसका लोकेशन जो है F30। तो ये लगा के देखते हैं इसमें रिले में, SCR वाली रिले में सप्लाई आती है या नहीं आती है। तो फ्रेंड्स ये नया फ्यूज आ चुका है और इसमें हम लगा देते हैं फ्यूज को। ये फ्यूज लगा दिया। SCR की जो रिले है एक्टिव होने के लिए इसमें 12 वोल्ट की सप्लाई चाहिए। तो इसमें सप्लाई चेक करते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हो इसके 85 में सप्लाई आ गई है और ये रहा 30 में भी सप्लाई है। तो दोनों में प्रॉपर सप्लाई आ चुकी है। पहले एक में सप्लाई नहीं आ रही थी। तो अब इस रिले को लगा देते हैं। ये लगा दिए रिले और फ्यूज बॉक्स जो है इसको भी लगा देते हैं। देखते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। तो चलते हैं गाड़ी के मीटर पे। तो गाड़ी के मीटर पे चलते हैं। तो मीटर पे आ चुके हैं और इसमें देख सकते हो फ्रेंड्स एक ही फ्यूज उड़ा था और अभी मीटर देख सकते हो इसका DPF एरर नो स्टार्ट 490 किलोमीटर। तो अभी चाबी ऑन है, चाबी ऑफ नहीं करी थी मैंने। तो अब गाड़ी की चाबी ऑफ करते हैं और वीडियो जो है कोई एडिट नहीं होगा, वीडियो में लाइव दिखाएंगे। तो ये चाबी ऑफ कर दी मैंने, चाबी ऑफ और ये चाबी ऑन। ये चाबी ऑन हो गई। तो अब मीटर पे दिखाते हैं। चेक लाइट अभी आ रही है और इसमें देख सकते हो फ्रेंड्स इसमें ट्रिम टाइम चेंज हो चुका है, इसमें चेंज हो चुका है और जिसमें DPF की लाइट आई थी वो लाइट भी जा चुकी है फ्रेंड्स, देख सकते हो आप। तो चाबी ऑफ करते हैं फिर से एक बार, फिर से ऑन करते हैं। तो ये लाइट आई और ये लाइट चली गई। तो फ्रेंड देख सकते हो एक फ्यूज से इतना बड़ा गाड़ी में पंगा हो गया था और गाड़ी कुछ किलोमीटर चलने के बाद गाड़ी बंद हो जाती।
तो ये काम हो चुका है हमारा। और जो मीटर पे डीपीएफ की लाइट आई वो भी चली गई, और चेक इंजन लाइट अभी आ रही। तो गाड़ी में लगाते हैं स्कैनर। तो ये रहा स्कैनर, और इसको कनेक्ट करते हैं। तो चलते हैं महिंद्रा में। कभी कभी फ्रेंड छोटी छोटी चीज़ से बहुत बड़ी गाड़ी में प्रॉब्लम हो जाती है। और ये फ्यूज, हमारी गाड़ी का जो फ्यूज था, जो फ्यूज उड़ा हुआ था। तो अब स्कैनर देखते हैं। जो डीटीसी अभी क्लियर नहीं हो रहे थे, वो डीटीसी जा रहे हैं या नहीं जा रहे। उसके बाद में क्लियर होने के बाद गाड़ी को चला के देखेंगे। BS6 रीड फॉल्ट कोड। अभी डीटीसी सारे इसमें करंट में थे, डीटीसी जो थे करंट में थे। आप देखते हैं क्या डीटीसी चेंज हुआ या नहीं हुआ। तो फ्रेंड देख सकते हो इसमें आप SCR एस्टिमेट स्टार्ट टू हिस्ट्री, SCR एस्टिमेट लेवल 2 एक्टिव 800 किलोमीटर्स लेफ्ट हिस्ट्री, SCR रिले शॉर्ट सर्किट टू ग्राउंड हिस्ट्री, SCR एस्टिमेट स्टार्ट 1। ये भी कोड, सारे कोड फ्रेंड्स के हिस्ट्री में जा चुके हैं। एक ही फ्यूज से इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी गाड़ी में। तो अब इनको क्लियर करेंगे तो एक ही बार में कोड हमारे जो है क्लियर हो जाएंगे। तो ये कंप्लीट रीड फॉल्ट कोड। तो फ्रेंड नो ट्रबल कोड, गाड़ी हमारी सक्सेसफुल हो चुकी है फ्रेंड्स। और छोटे वाले मीटर में देख सकते हो लाइट जा चुकी है, जो रीडिंग आ रही थी रीडिंग भी जा चुकी है। और नो ट्रबल कोड वापस से रीड करते हैं। तो नो ट्रबल कोड। तो अब गाड़ी को लेकर चलते हैं ट्रायल पे, देखते हैं गाड़ी चलने के बाद कोई प्रॉब्लम करती है या नहीं करती है। तो गाड़ी को ट्रायल पे लेके चलते हैं। और मीटर हमारे दोनों क्लियर हो चुके हैं, और गाड़ी को ट्रायल पे लेके चलते हैं सबसे पहले। तो फ्रेंड्स गाड़ी को ट्रायल पे लेके आ चुके हैं, आप देख सकते हैं मीटर पे। और अभी कोई चेक लाइट नहीं है गाड़ी पे, ना ही कोई छोटे मीटर में कोई क्लस्टर पे कोई लाइट या कोई रीडिंग शो नहीं हो रही। तो गाड़ी को चलाते हैं, बढ़ाओ गाड़ी को। पाँच सौ 90 की रीडिंग बची थी गाड़ी में। गाड़ी चलती ऑटोमेटिक, गाड़ी बंद हो जाती, फिर उसके बाद में गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। अभी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। गाड़ी जो थी हमारी जैसी होती है गाड़ी वैसी हो चुकी है। और फ्रेंड्स काम हमारा हो चुका है। अभी कोई लाइट नहीं है, ना मीटर पे है, ना छोटे वाले पे, और ना ही बड़े मीटर पे। तो गाड़ी को थोड़ा रनिंग कराते हैं। तो अभी भी फ्रेंड्स कोई लाइट नहीं आई है मीटर पे। काम हमारा फ्रेंड्स हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। महिंद्रा बोलेरो BS6 2021 मॉडल।